अ, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का दिल से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल मेडिकल वाला में। आज हम बात करेंगे एलेक्स जूनियर ड्राई कफ सिरप के बारे में, जो छोटे बच्चों के लिए बेहद ज़रूरी हो सकता है। तो चलिए जानते हैं कि इसके उपयोग क्या हैं और साइड इफ़ेक्ट्स क्या हो सकते हैं। क्या आप तैयार हैं? तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि आखिर इस सिरप में क्या है। एलेक्स जूनियर सिरप में डेक्स्ट्रोमेथर्फेन और क्लोरफेनिरामीन मौजूद होते हैं। डेक्स्ट्रोमेथर्फेन क्या करता है? ये सूखी खांसी को कम करता है। और क्लोरफेनिरामीन ये एक एंटीहिस्टामाइन है जो एलर्जी के लक्षणों को जैसे नाक और आंख से पानी आना रोकता है। क्या ये कमाल की बात नहीं है? अब इसके उपयोग पर ध्यान दें। इस सिरप का इस्तेमाल छोटे बच्चों में सूखी खांसी और सर्दी जुकाम के लिए किया जाता है।